Hi guys, welcome back to my channel. Ding. मैं पता नहीं मैं अपलोड करेगा कि नहीं ये वीडियो. I was thinking कि आप लोग को यूनिवर्सिटी का नाइट व्यू दिखाएगा. अभी तो पूरा पानी पानी है, डूबने वाला है अभी गुवाहाटी यूनिवर्सिटी. देखते हैं अपलोड करो या ना करो. लेट्स सी. ये है हम लोग का हॉस्टल का वॉल मैगजीन. मेरा BMW. जस्ट किडिंग. हाय. मेरा रूममेट लोग इधर है. मैं थोड़ा डिस्टर्ब करेंगे उन लोग को. पढ़ाई की जगह में तुम लोग क्या कर रहा है? हाँ, कहाँ है? कहाँ है? हाय देब्रती. What gods? हाँ, पढ़ाई के टाइम में क्या कर रहे तुम लोग? हाँ, अड्डा मार रहा है? खाएगा मार. क्या? हाय हाय. बाय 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 बाय. मार्केट जाएगा मार्केट. ये है मेरा पार्टनर मिस मुकुटामणि बोरो. मैंने आज ठान लिया है कि मैं मतलब जाने से पहले पता नहीं जाएगा कि नहीं, फिर भी जाने से पहले मतलब यूनिवर्सिटी का हर कोना कोना जगह को मतलब ब्लॉक करके दिखाएगा. ये है RCC 3. वो है RCC 1. बहुत सारा कैंपस हम लोग का सब कैंपस में बहुत सारा हॉस्टल है. बाद में दिखाएगा आप लोग को. ये पानी देखो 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 पूरा पानी पानी. ये तो थोड़ा ही है बस. ड्रेन ही हुआ है ये. अगेन अभी दिन में ये अच्छा दिखता है. दिन में एक बार फ्लो करके दिखाएगा सब कुछ. वाला रास्ता से आना पड़ रहा है. बहुत पानी है, पानी है सब है. सुंदर है सुंदर. इधर से आ रहा है सब लोग. रास्ता खराब है इसलिए. ओह गिर जाएगा. ये है क्या है पता नहीं. ये है मेन रोड जीव का. नो. एक्सचेंजर्स कॉमन. वो था प्लेग्राउंड वो वाला लेकिन सब पानी. अभी पूरा पानी पानी. कोई खेल नहीं सकता है. पानी पानी अब तो नहीं दिखेगा. डर भी लग रहा है क्योंकि यहाँ पे मोबाइल का पता नहीं छोड़े बाइक से आके पकड़ के ठास करके लगे जाते हैं. डर भी लग रहा है मुझे इसलिए पकड़ के. नो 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 नो. साइड किक देगा साला. जो भी देने की ट्राई करेगा. ये है मार्केट. मार्केट के उधर नॉर्थ साइड में नॉर्थ कैंपस है. शायद वहाँ पे लड़की लोग का तीन लोग क्या बोल रही हूँ 3 गर्ल्स हॉस्टल है. ओह माय गॉड मैं सॉक्स पहन के गया. अभी मैं ये से पार करेगा. इतना गंदा पानी टट्टी का पानी. मैं क्या बोल रही थी. उधर गर्ल्स हॉस्टल है. 3 गर्ल्स हॉस्टल है और 2 बॉयज हॉस्टल है. उन लोग का तो पूरा हो गया. पूरा फ्लड हो गया. पानी हो गया सब. क्या है पानी पानी. शिव जी ओम नमः शिव शंभू. इधर जाएगा. हाँ उधर से. আৰু গুড ডে টু চকলেট এটা দেখো. अंदर लगने ले. हो गया हम लोग का. नाउ वी आर गोइंग बैक. बेला इधर सा ब्यूटीफुल. हाँ पंडास पियो ताज़ा रहो. हम लोग को जाने का रास्ता ये था. अब गिर गया मेरा पंडास. लेकिन ये तो पूरा फ्लड हो गया. पानी हो गया. ये देखो कितना. ओ माय गॉड. यहाँ पे हम लोग को खेलने वाला बास्केटबॉल कोर्ट था. ये भी पूरा डूब गया. सब डूब गया. गुवाहाटी यूनिवर्सिटी डूबने वाला है. मामा मिस्टर मामा. ये देखो नाइस. ये बाइक आ रहा है. ये पूरा पानी जितना भी. ओ माय गॉड वो हॉस्पिटल है. हम लोग का जाने का रास्ता ये था लेकिन हम लोग पूरा घूम के आना पड़ता है. ओ माय गॉड. देखो ओ माय गॉड.
ये पूरा डूब गया। मछली मछली पकड़ने आएगा हम लोग कल परसों। ओह माय गॉड 1 वीक और मतलब बारिश देने से तो क्या पूरा डूब जाएगा रे। हाँ कहाँ से वो वाला उधर से भी पानी है वो बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन है उधर से ही जाना पड़ेगा। पानी नहीं है हमको घूम घूम के पूरा एक राउंड मार के जाना पड़ रहा है। ये ठग वाइफ। लेकिन नॉर्थ कैंपस के लिए मुझे बुरा लग रहा है रे बेचारा लोग का। पूरा हॉस्टल में भी घुस गया बोले पता है। और लाइक कल आज रात और बारिश देने से तो मतलब पूरा डूबने वाला है। सुंदर है फ्रेश लाइक सिटी साइड से तो इधर इतना ज़्यादा अच्छा है मतलब पूरा फ्रेश फ्रेश हवा मिलता है इसलिए बाहर जाने का मन ही नहीं होता है। लेकिन भूत भी है इधर भूत भूत भूत। Empuna gina main bui bisra salah. Oi sona empuna gina sama jenggo. Ang songga. Bos sila sama nak nak jai. Met tum na za nak na za dena. Goi ki jai na bisna hill side ki jai na hostel obviously जा दूंगा। आया नहीं empuna gina वो लोग क्या ढूंढ रहे पता है? नहीं बोलेगा। नहीं बोलेगा। Guess करेगा नहीं तो। Oh, running. Oh. Rest. Idol. Yes. Oh, careful. Let's go back. Ini auditorium BKB. आर्ट्स बिल्डिंग मैथमेटिक्स। हम लोग का डिपार्टमेंट भी इधर ही है लेकिन इस साइड में नहीं है। लॉ है ये मैथ्स का है ऊपर में नीचे लॉ है। हम लोग उस साइड में है। आज बास्केटबॉल कोई नहीं खेल रहा है। Walk like Enzo। वो फेयर ना इतना सुंदर है कल दिखेगा कल नहीं कभी दिखाएगा पता नहीं। ये है आरसीसी बॉयज हॉस्टल। वो है आरसीसी 1। हम लोग जाना है दिस वे सीधा टिंग टंग। ये कौन सा था मास कम्युनिकेशन। हाँ मास। ओह अंडा मन बेटी बना। सॉरी। हेलो फ्रेंड्स चाय पी लो। ठीक है अभी हम एडिट करेगा वीडियो अपलोड करेगा आप लोग देखिएगा। बाय बाय।